I'm Pankti Choksi. I work with the Times of India and by passion, I'm a food and a fashion stylist. Food is something which is very dear and close to my heart because my husband is a foodie and so is my child. With him, life is very good. I am not one of those mothers who have to complain that mera bachcha khata nahi hai. Say something which is healthy for him, which otherwise, you know how kids like junk these days. Hi Pankti. Hi Saurabh. Kem chho? मज़ा तो कयान के लिए कुछ बहुत इंटरेस्टिंग सा बनाते हैं आज. Really? Yes. What have you thought of? Start with bruschetta बना रहे हैं. Okay. Orange and blueberries की चटनी के साथ. Okay. Sounds interesting. Yeah. And with some Indian मसालों का उसमें फ्लेवर देंगे. Okay. Okay. Let's start. Okay. चलो सबसे पहले हमें ऑरेंज को पील करना है. इसको बहुत छोटा छोटा कट करना है. Okay. Let's do it. Will you help me? How many minutes do you intend to boil these? Around 10 to 12 minutes. Okay. इसमें से पूरा कड़वापन हमें निकालना है सबसे पहले. Okay. Okay. So you don't add anything to the water to no, boil up. Strain कर देंगे बाद में. इसको खाली थोड़ा salt डालना है. That's it. ठीक है. So you want this water to come to a boil and then yes, put this? Okay. Yes. Will do. I think आ गया है boil पे. Okay. कमाल के संतरे के peel डालते हैं पानी में. To wait for 10 to 12 minutes. Okay. Pankti, इसको strain कर देते हैं. Okay. इसका जो कड़वापन है वो yeah. निकल जाएगा पूरा इसके अंदर से. चलो, this is done. Yes. Again, इसमें थोड़ा सा पानी डालना है हमको. Okay. सिर्फ पील पानी में डाल दें या पानी में डाल देते हैं. हमें बेरीज ग्राइंड करनी है. Okay, okay. So you can take frozen berries if you yes. don't get fresh ones, yes, right? Yes, yes, yes. Okay. So you don't add any sugar to this? No. Pankti, berries uske andar dal dete hain. Okay, theek hai. Some berries. All of it? All of it. Okay. It will work. So this is like a great source of vitamin C. Yes. Thoda sa namak. Okay. थोड़ा सा काली मिर्च, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा एंड सम टू स्पून ऑफ शुगर. ब्राउन शुगर ले रहे हैं आप, कोई भी यूज कर सकते हो. हमारे पैन में एकदम मसालेदार गॉसिप बन रहा है. थोड़ा खट्टा खट्टा मीठा तीखा सा फ्लेवर आएगा इसका आपको. Okay. जिसको स्टर दे दो अच्छा सा. अभी इसको उबलने तक वेट करना है हमें या थोड़ा इसको रिड्यूस करना है? Okay. I think, जैसे ही थोड़ा रिड्यूस हो जाएगा yes. हमें इसके अंदर ऑरेंज जूस डाल रहे हैं. क्वाइट अ अनकन्वेंशनल काइंड ऑफ अ ब्रुस्केटा आ रहा है. यस. आई थिंक इसको बंद कर देते हैं. ओके. एंड थोड़ा सा ऑरेंज जूस डाल दो. ऑल राइट. लिटिल बिट. यस, दैट्स इट. परफेक्ट. थोड़ा खट्टा अच्छा फ्लेवर आ जाएगा इसके अंदर. जस्ट टेस्ट कर लो. That's quite nice. It is good, huh? Something different? Yes, it is, it is. Chalo, let's move ahead. Iske second part pe hame chhena banana hai abhi. Okay. So, ab banate ho sandesh and all? Yes, meri mother-in-law ghar pe kafi karti hai wo sab. Chalo, so that must be easy for you. Curdling the milk? Yes. Let's do that. Let's add some milk first. So what is usually, how do you curdle milk? मतलब हमारे घर में कभी कभी you know they while heating the milk we add curd to it to curdle the milk. हम lemon डालते हैं. Okay, okay. इसमें lemon डालना है पंक्ति हमको. ठीक है. Okay. We'll add one lemon. Half first? Yeah. Yeah, half first. चलो इसको भी stir करके देखते हैं. If it's working fine. Yeah, give it to me. So the milk has curdled. Yeah, I think it will work now. इसको भी स्ट्रेन कर लेते हैं इसमें. वेट फॉर टू मिनट्स इसका पानी सेटल होने के लिए. Okay. इसके अंदर थोड़े से हमें मसाले डालने हैं. जी. सम सॉल्ट. ओके. थोड़ा सा काली मिर्च, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा. को अगर आपके बेटे को प्रॉब्लम नहीं है थोड़ा सा अजवाइन और सॉल्ट भी डाल सकते हैं. दैट्स गुड फॉर द स्टमक, राइट? यस, बट जनरली बहुत किड्स नहीं प्रेफर करते हैं. इसको एक मिक्स दे देते हैं अच्छा सा. जस्ट लाइक जैसे
पराठे के लिए रेडी करते हो ना? Yes. ब्रेड ले लेते हैं, ब्रेड पे थोड़ा सा ऑलिव ऑयल और गार्लिक डालना है, दैट्स इट, एंड उसको बेक कर देंगे ओवन में. ओके, बेसिकली जो बच्चों का बेसिक गार्लिक का बेस होता है yes. उसे प्रिपेयर करना है. यस, एंड इंस्टेड ऑफ चीज वी पुट द हेल्दी थिंग्स ऑन टॉप. या थोड़ा उसका हेल्दी वर्जन बनाने की कोशिश hmm. करते हैं, हेल्दी एंड इंटरेस्टिंग. यस यस, इट्स क्वाइट अ गुड फ्लेवर प्रोफाइल. ना नेक्स्ट पंक्ति हम इस ब्रेड को बेक करना है. ऑलराइट, दिस How long, 10 minutes? Yeah, 10 minutes will work. Around 180 degrees. Okay. 180 degrees, 10 minutes will work. Pankti, bread bake ho gaye hain. Okay. Nikal dete hain, so we can move ahead. Great. Should I put this here? Yes. Ye iske upar serve karna hai humko. So first goes the chana. Yes. Okay. चलो पंक्ति, इसको इसके ऊपर टॉप करना है हमको. यू डू इट, आप फूड स्टाइलिस्ट हो. आई थिंक यू शुड डू इट. आई वुडंट माइंड डूइंग इट. या यू वांट मी टू पुट जनरसली या थोड़ा? जस्ट लिटिल बिट, जस्ट लिटिल बिट, बहुत थोड़ा सा. दिस इज फाइन, दिस मच. इसे भी कम डाले? थोड़ा उसका कहीं ना कहीं बिटर टेस्ट होता ही है. यस, सो वी विल ट्राई कि उसको थोड़ा कम ही यूज करें. ऑलराइट, सी आई थिंक एन एडल्ट कैन स्टिल have the bitterness, maybe yes. शायद बच्चा नहीं है. बच्चों के लिए थोड़ा कब यूज करें तो अच्छा रहेगा. थोड़ा सा बेरीज स्प्रिंकल कर देते हैं इसके ऊपर, जस्ट रैंडम स्प्लैश दे दो तो भी अच्छा लगेगा. थोड़ा सा चाट मसाला और डालना है ऊपर हमको, जस्ट टू गिव अ परफेक्ट इंडियन ब्लेंड. जस्ट अ लिटिल बिट, नॉट मच. दिस कुड बी रियली बी अ पार्टी फेवरेट, यू नो, लाइक समथिंग यू कैन इवन मेक इट ऑन स्मॉल टोस्ट एंड मेक इट अ फिंगर फूड. ऑफ कोर्स, ऑफ कोर्स. थोड़ा सा मिंट से गार्निश कर देते हैं इसको. One leaf? Yeah, one or two would be enough for one bread. I think Kayan will love this. I think he would. His dad and I would also love it. Here. Good to go. Looks great. चलो पंक्ति, आप टेस्ट करके बताओगे कैसा बना है? Sure, I can't wait to taste. I think I'm definitely making this at home. It's very nice. It's very refreshing. And it's quite a mouthful also, you know. Yes. That's very nice. Thank you so much, Pankti, for coming. Thank you so much, Sara. It was great fun. It was me too. I get to get all the recipes in this. Thank you so much. Thank you.